अब मुजाहिद भाई से पूछते हैं कि उनकी गाड़ी जो है ना अब कैसी है। हाँ जी भाईजान, माशाल्लाह क्या कहना चाहेंगे? गाड़ी अच्छी हो गई है। पहले तो मैं बहुत परेशान था, मैंने कहा पता नहीं क्या बड़ा मसला तो नहीं आ गया। अल्लाह अल्लाह खैर करेगा, अल्लाह करम इतना करेगा। बड़ा मसला नहीं था। ये अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी जो जहन है, कोई मसला नहीं है। जहन जो है ना अल्लाह पाक ही देता है जो है। बिल्कुल। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह आप हमारे काम से सेटिस्फाई हैं? हम मुतमईन है आपके काम से। चलें, जज़ाकल्लाह। तो फ्रेंड मुझे इजाज़त दें, इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमानिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले दरूद शरीफ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। डियर फ्रेंड्स, ये टोयोटा करोला गाड़ी है। कौन सा मॉडल है सर? ये 17 मॉडल है। 17 मॉडल है। इस गाड़ी में जो है ना मिसिंग का मसला आ रहा है और मुजाहिद भाई जो है आपको बताएंगे कि इस गाड़ी जो है ना किस तरह से मसला कर रही है। हाँ, तो भाई की जान बताएंगे गाड़ी किस तरह से मसला कर रही है आपकी? जी भाई, गाड़ी मिसिंग कर रही है जी। हाँ, स्पीड में सही रहती है, ठीक है। जब स्लो करते हैं तो फिर मिसिंग होती है। फ्यूल की एवरेज में मसला आ रहा है? जी, फ्यूल भी ज़्यादा ले रही है और रिवर्स लगाते हैं तो फिर भी ज़्यादा मिसिंग करती है। ये मसला कब से आ रहा है? ये परसों से आ रहा है। और इससे पहले आपने कोई काम करवाया था या? इसकी ट्यूनिंग करवाई थी। अच्छा, उसके बाद जब ट्यूनिंग करवा ली थी? 4 दिन पहले ट्यूनिंग करवाई है। अच्छा, मतलब कि एक दिन गाड़ी सही चली है, उसके बाद जो है ना गाड़ी मिसिंग करने लगी। उसका और तो कोई काम नहीं करवाया आपने? और कोई नहीं करवाया। तो ओके हो गया फ्रेंड्स। अभी जो है ना गाड़ी को लगाते हैं सेल्फ और इसकी मिसिंग जो है ना वो चेक करते हैं और देखते हैं कि चेक इंजन लाइट आ रही है मीटर में या नहीं आ रही है। पेट्रोल गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है और सबसे पहले जो है ना हम इसका आरपीएम देखेंगे। आरपीएम की जो है ना कंडीशन कैसी है। आरपीएम जो है ना इसका 950 पे है, 1000 पे 900 पे आरपीएम है इसका। और गाड़ी को जो है ना एक्सीलेटर देकर देखते हैं कि जो है ना क्या मसला है। गाड़ी मिसिंग आ रही है। जब मैं आपको बोलूँ ना आप हल्की जैसी रेस दीजिएगा इसको। और पीछे से जो है ना मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये पीछे जो है ना जैसे पीटर स्टार्ट होते हैं ना बीको, हल्की रेस दे, दोबारा दे, दोबारा दे, दोबारा दे दे रेस, बस बस। तो अभी जो है ना फ्रेंड्स मैं आपको इंजन कंपार्टमेंट में दिखाता हूँ ये जो है ना किस तरह की मिसिंग कर रही है। हाँ यार, दो रेस दो, अब रेस दो हल्की, बस। अभी जो है ना गाड़ी सही तरीके से रेस नहीं ले रही है। हमने इसको चेक किया था और मैंने अभी सोचा है कि इसके ऊपर जो है ना एक वीडियो बनाई जाए, क्योंकि ये जो है ना वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। जो हमारे दोस्त होते हैं ना इस फील्ड में नए हैं, जो भी काम सीख रहे हैं, उनको जो है ना फॉल्ट डिagनोज करने में मुश्किल होती है। जो उस्ताद हैं वो तो माशाल्लाह से उस्ताद ही है, उनको जो है ना इस तरह के फॉल्टों की ज़रूरत नहीं होती, ना ही वीडियो देखने की। तो सबसे पहले जो है ना आप इसकी कोयलें चेक करेंगे। ये कोयल जो है ना करंट लगा रही है और ये शॉर्ट भी नहीं है। यह भी कोयल जो है ना करंट लगा रही है, शॉर्ट नहीं है। तो ये जो तीसरी कोयल है ना ये जो है ना ये भी करंट लगा रही है, ये ठीक नहीं है। अब इसमें पता है फॉल्ट क्या है, वो फॉल्ट मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। ये मैंने कोयल निकाल ली है, इंजन जो है ना वाइब्रेट नहीं कर रहा है। ये निकाल लिया तो इंजन जो है ना फुल वाइब्रेट कर रहा है, ये देखें। हाँ मुजाहिद भाई, इंजन कर रहा है वाइब्रेट नहीं कर रहा? जी बिल्कुल कर रहा है, ज़्यादा कर रहा है ना। तो अभी दोबारा देखिएगा, ये इंजन वाइब्रेट करने लगी है। ये मैंने लगा दिया। अब जैसे ही मैं पहला निकालूंगा ना इंजन जो है ना वाइब्रेट नहीं करेगा। ये अभी जो है ना इंजन क्या कर रहा है, वाइब्रेट नहीं कर रहा, वाइब्रेट नहीं कर रहा इंजन। ये देखो ना, ये देखो अब क्या कर रहा है इंजन, अब वाइब्रेट कर रहा है। अब आप देखिएगा, ये मैंने निकाल लिया है। अब बताएं, अभी नहीं कर रहा। तो इसको जो है ना वाइब्रेट करना चाहिए था। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, ये दोनों कोयलें जो है ना ये चेंज करेंगे, फिर देखेंगे कि कोयल जो है ना वो तो नहीं ख़राब जिसकी वजह से मसला कर रहा है। क्योंकि कोयलें जो है ना करंट लगा रही हैं, कोयलें ठीक हैं। और इसके प्लग भी हमने चेंज किए हैं, इधर का उधर लगे है, लेकिन प्लगों का भी मसला नहीं है। इसका जो मेन मसला है ना वो इसके इंजेक्टरों का मसला है। ये देखें, ये अब वाइब्रेट करेगा इंजन। ये तो अभी जो है ना हमने इसका निकाला था
ये जो इसकी फ्यूल इंजेक्टर रेल होती है और ये क्लिप लगा होता है, ये क्लिप लगा होता है इधर फ्यूल वाले पाइप पे। और इसका जो है ना हमने 10 mm का जो बोल्ट होता है ना साइड पे वो भी खोला था। इसका जो है ना एक इंजेक्टर ख़राब है। इंजेक्टर जैसे ही मैं रिप्लेस करता हूँ, न्यू वन लगाते हैं, उसके बाद जो है मैं आपको गाड़ी दिखाता हूँ कि गाड़ी की जो है ना कंडीशन क्या है। इंजेक्टर के अंदर जो है ना हमने वायरें लगाई हैं, हमारे पास कनेक्टर नहीं था इसको चेक करने के लिए। ये हमने इसके अंदर वायरें लगाई है। हाँ यार चेक करो, एक वायर जो है ना इसने प्लस पे लगाया, दूसरी जो है ना बॉडी ग्राउंड। हाँ ये इंजेक्टर जो है ना कोई नाइस नहीं दे रहा, ये मैं आपको नज़दीक से दिखाता हूँ। ये हालांकि लगा रहा है उधर से, ये देखो ग्राउंड दे रहा है। अभी वेट करो, दूसरी में लगा लें। अभी ये दूसरे इंजेक्टर में मैंने ये प्रोब्स लगाई हैं, वायर से लगाई हैं। हाँ यार अब करो, ओ तेरी खैर। ये देखें, ये इंजेक्टर जो है ना अभी साउंड दे रहा है। मेन ये जो इंजेक्टर है ना ये ख़राब है। ये इंजेक्टर है हमारे पास एक और, अभी इसको हमने चेक भी किया है। और ये जो इंजेक्टर है ना ये अभी हम गाड़ी में लगा रहे हैं और देखते हैं कि गाड़ी की जो मिसिंग का मसला है वो हल होता है कि नहीं होता। इंजेक्टर इसका रिप्लेस करके लगा दिया है। हाँ यार लगाओ सलफ, हल्की रेस देख कर देखो। ठीक है, अब गाड़ी आप ना देना रेस, ऑनर जो है ना वो खुद रेस देगा, वो बताएगा। और इधर जो है ना गाड़ी भी हमें बताएगी कि गाड़ी जो है ना ठीक है या नहीं है। ओहो गाड़ी ठीक है, अब बिल्कुल ओके है अभी अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखना ऑनर भी आपको आकर बताएगा। इधर आ जाएं अब। हाँ जी भाईजान, अब कैसी है गाड़ी? ओके है माशाल्लाह, ठीक है। अब तो अभी जो है ना हम इसके जो है ना कोयल निकाल कर देखेंगे कि क्या इसकी कंडीशन। हाँ यार निकालो, ओ तेरी है। अब सिलेंडर जो है ना वो वाइब्रेट कर रहे हैं ये। हाँ दूसरी निकालो ये, अब पहले निकालो, निकाल लो, ये लगाओ। अब जो है ना इंजन वाइब्रेट कर रहा है। अभी मैं आपको नज़दीक से दिखाऊंगा इंजेक्टरों का ग्रिप हटा के। ये इंजन वाइब्रेट कर रहा है, ये अब हाई हो गया आरपीएम, ये इंजन वाइब्रेट कर रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना गाड़ी अभी ओके है। इसके सारे नट बोल्ट जो खोले थे, क्लिप इसके खोले थे, वो लड़के लगा देंगे अभी। तो मैं खुद भी लगाऊंगा। तो बाकी अल्लाह खैर करे। अब सलेंसर से ओके है। अभी जो है ना तेल पाइप से मैं आपको दिखाता हूँ। भाई कहते हैं सलेंसर से। ओए ओए ओए, अब जो है ना हो गया, साउंड बिल्कुल हो गया ब्रदर। अब जो है आप हल्की सी रेस दें जैसे पहले दे रहे थे। आप जाके दो, आप जाके दो हल्की रेस। बिल्कुल ओके। गाड़ी को भी मैं बंद करता हूँ और दोबारा चेक करता हूँ। आगे पेट्रोल की लीकेज देखो, कोई मोबाइल की टॉर्च ऑन करके। अब ओके अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी। तो हाँ मुजाहिद भाई, अभी माशाल्लाह गाड़ी ओके हो गई है, पहले जैसी हो गई है। जैसे पहले ठीक थी वैसे ही है ना? वैसे ही हो गई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह फ्रेंड, इसमें हमारा कोई कमाल नहीं है, अल्लाह पाक की करम नवाजी है कि गाड़ी जो है ना हमने मेहनत की है, अल्लाह पाक ने फल दी है। अगर आपकी भी गाड़ी में इस तरह का मसला आता है ना, आप भी इस तरह से जो है ना उसको डायग्नोस करके उसको रिपेयर कर सकते हो। अगर आपको आपके भाई की वीडियो अच्छी लगे, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी हर आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको बआसानी मिल सके।